ओडिशार फार्मर बर्तमान पूरा डरिकी अच्छा गाई फार्म तो करवा कौन बहुत मुस्किल हो कहीं बर्तमान गोटे वीडियो भाइराल हो जो थे कि फार्मर बहुत निर्यातना पाँच जो गाड़ी रे गाई को ट्रांसपोर्ट कर गोटे जगार आउ गोटे जगह को जमती ए न्यूज़टा देखिपार बहुत भाइराल हो दूध व्यवसाय करके आम चली आसचु यहीटा ही आमर जीविका किसी असामाजिक युवक बाटे धरिकी बाड़ू एथिपाई आमर ओडिशा गवर्नमेंट केमिति गोटे छोट फार्मर तार गाई ट्रांसपोर्ट करिवो गोटे जगार किणिकी तार निज घर को आनिबो से प्रति ध्यान देवा दरकार। मु रिक्वेस्ट करी जो माने गाड़ी को अटकाउछन्ती से माने जदि देखुछन्ती कि किछि अन्याय होउछि से माने डायरेक्ट पुलिस को इन्फॉर्म करंतु पाख रे थिबा थाना को इन्फॉर्म करंतु से माने डायरेक्ट तांको जहाँ भी प्रोब्लेम थिबो से माने डायरेक्ट सेटा बुझिबे तो सेति पई फार्मर भी हेल्पफुल हे पारिबो। गोटे फार्मर जेतोळे गोटे जगार ट्रांसपोर्ट करछि गाई ता निज फार्म को तो सेति पई समस्त को सचेतन होबा को पड़िबो। तो एथि पई ओडिशा सरकार किसी तो रूल आनिबा दरकार। तो आपण माने वीडियो को बहुत शेयर करंतु ता फଳରେ कि ओडिशा सरकार भी ए ऊपर टिके ध्यान देबे।